हाय दोस्तों, दिलीप ऑटो गैरेज में आपका स्वागत है। अपने पास एक अल्फा महिंद्रा गाड़ी आई है। जय आदिवासी दिवस, आपको स्वागत है। अपने पास एक अल्फा गाड़ी आई है, उसमें रिवर्स में लेते समय एकदम से झटके मार रहे, आवाज़ इतना आता है। ये देखो, आइडल गियर भी थोड़ा सा ख़राब हो गया है। देखेंगे अभी इसमें क्या प्रॉब्लम है। देखो, देखते हैं। ये देखो, आइडल गियर थोड़ा सा ख़राब है। ये देखो दोस्तों, रिवर्स गियर पूरा ख़राब है। देखो, स्लिप मार दिया, झटके मार के, झटके मारने के वजह से वो ख़राब हो गया है। यही प्रॉब्लम है, रिवर्स गियर ख़राब हो जाना। दांतें ख़राब हो जाएंगे तो वो झटके मारेंगे। ऐसा चेक कर लेना है स्पिंडल शाफ्ट में रिवर्स गियर नया लाया क्या, अच्छी तरह से चेक करके बाद में डालना है। देखो, उसका आइडल बूस्ट भी बदल डालना है। रिवर्स निकालने का आइडिया ऐसे निकालो, धीरे धीरे, नहीं तो हाउजिंग आर पार हो जाएगा। ये देखो, कपड़े में ग्रीस थोड़ा लगा देने का है, बाद में प्रेस से उसको नीचे से मारना है। देखो, अपने आप निकल आएगा वो बूस। बूस अगर ज़्यादा गला है तो वो बदल ही डालना है दोस्तों, ताकि आइडल बूस झटका ना मारे और रिवर्स ख़राब ना हो। रिवर्स गियर देखते हैं अभी प्ले है कि नहीं। नहीं, थोड़ा सा है, 10%। उतना थोड़ा सा प्ले होना, नहीं तो चलेंगे नहीं। ये देखो, इजी है। ये देखो, एकदम कंप्लीट फ्री है। बेरिंग में भी गाला नहीं है। अब स्पिंडल सेट का एंड का कवर लगाएंगे उसको। अभी देखो, डिप्रेशन चढ़ाने के लिए उसका बैक साइड का एक्सेल खोलना पड़ेगा। गैस कट को ट्यूब अच्छी तरह से लगाएंगे दोस्तों, ताकि ऑयल लीकेज ना हो। ठीक है दोस्तों, ये देखो, हमने गैस किट लगा दिया है। देखो, ये अभी हल्का हल्का उसको अच्छी तरह से बैठाना है, ताकि आराम से बैठ जाए। उधर वाले एक्सेल को अच्छी तरह से सेट करना है। ये देखो, ऐसा सेट करना है। एक्सेल खोलेंगे, बाद में धीरे धीरे हल्का उधर खींचेंगे, बराबर ये हो गया। देखो ये दोस्तों, बैठ गया, डिप्रेशन कवर बैठ गया है। अभी फिट कर देंगे दोस्तों, ये मशीन से फिट करेंगे अपन। ठीक है, ये देखो, 2 सेकंड में हो जा रहा फिट करने का दोस्तों। ठीक है, देखो दोस्तों, मशीन यूज़ करो दोस्तों, ताकि जल्दी काम हो जाए, काम में स्पीड हो, यानी एक गाड़ी ज़्यादा काम होगा। ठीक है, देखो फिट हो गया है। अभी देखेंगे उसको कंप्लीट करके, गाड़ी में आवाज़ आ रहा है कि नहीं। ठीक है, ये देखो दोस्तों, फिट हो गया है, पूरा डिप्रेशन फिट हो गया है।
अर्थिंग वायर थोड़ा फिट कर देंगे उसको अच्छी तरह से। ये फिट हो गया दोस्तों, गुड। अभी बाय बाय। बंद मुट्ठी में जितनी खुशियाँ बांट दो, वहाँ खाली